के बाद जन्मस्थान का पहला दौरा करेंगे राष्ट्रपति। दोस्त और गांव के लोगों ने अपने रामनाथ का उनको बेसब्री से इंतजार है। गांव में दिवाली जैसा माहौल देखने को मिला है। लोग घरों का रंगरोगन कर रहे हैं। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद 27 जून को परोख गांव का दौरा करेंगे। राष्ट्रपति के दौरे को लेकर के गांव के लोगों में उत्साह है, उम्मीदें हैं। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का 9 प्रधान स्वागत करेंगे। परोख गांव में राष्ट्रपति जनसभा को भी संबोधित करेंगे। सोशल डिस्टेंसिंग के साथ 5000 लोग जनसभा में शामिल होंगे। बीमार दोस्त को उनके घर देखने भी जाएंगे राष्ट्रपति। तो यकीनन कहीं ना कहीं जो स्थानीय लोग हैं, जहां राष्ट्रपति का बचपन बीता है, जन्मस्थान जो उनका रहा है, वहां यकीनन जो स्थानीय लोग हैं वो उम्मीद कर रहे हैं कि राष्ट्रपति जल्दी आए, उनसे मुलाकात हो। क्योंकि उम्मीदें होती हैं जब आप के बीच से कोई ऐसे बड़े पद पर पहुंच जाए जहां से बहुत कुछ सुधारा जा सकता है। तो वही उम्मीदें कहीं ना कहीं स्थानीय लोगों को भी है कि राष्ट्रपति अगर वहां पहुंचेंगे तो यकीनन उनकी जो कुछ दिक्कतें होंगी, परेशानियां होंगी, उनको भी सुनेंगे, उनकी बातों का निवारण भी करेंगे, समस्याओं का निवारण भी होगा। क्योंकि जनसभा को भी कहा जा रहा है कि राष्ट्रपति संबोधित करेंगे। 27 जून को वो परोख गांव पहुंचेंगे, वहां का दौरा करेंगे।